गांव से फैक्ट्रियों तक वादिये गुम, सीरियल, वादियल किस्त मैं जाग चुका था, लेकिन तबीयत लेटे रहने ही पर मुसर थी टेंट के बाहर से आरकी ने आवाज दी और पूछा क्या आज वर्जिश का इरादा नहीं मैंने तबीयत की नासाजी का जिक्र किया और आज के लिए माजरत कर ली लेटे लेटे मैं सोचने लगा सरसब्स खेत और गांव की पुरसकून जिंदगी छोड़कर संगलाख शहरों की बेरहम फैक्ट्रियों में काम करने के लिए हिजरत करने वाले मर्द और औरतें ही वो बुनियाद हैं कि जिन पर मौजूदा तरक्की याफ्ता दौर की इमारत कायम है 19वीं सदी के शुरू में स्टीम इंजन दुनिया भर की फैक्ट्रियों में भरपूर पैदावार का सब बन गया था ईंधन की जरूरिया बढ़ी तो कोयले की कानों में काम की रफ्तार और रेलवे और नहरों की मदद से ईंधन और तिजारत के सामान की इधर से उधर रफ्त भी तेज हो गई खुशहाली की तलाश में लोग गांव बरतानवी साइंसदान माइकल फेरेडे ने लगे, इसी इक्कीस में बिजली और मकनातीसियत पर अपने काम के दौरान बिजली की मोटर ईजाद कर ली 1821 ही में यूनान में तुर्कों के खिलाफ बगावत और फिर जंग का आगाज हुआ बर्तानिया रूस और फ्रांस की मदद से तुर्कों को शिक्ष देकर अठारह में यूनान एक आजाद मुल्क बन गया मैंने बमुश्किल सुस्ती से पीछा छुड़ाया और खुद को स्लीपिंग बैग से बाहर आने पर राजी किया दांत ब्रश करते हुए मैं नीचे दूर तक फैली हसीन वादी का नजारा करने लगा जर्मन मौसीकार बिथुन के तस्वर और ख्याल में शायद ऐसा ही मोजे मारता होगा कि उसने 1823 में अपनी कुरेल मौसी मीसा सुलेमनस मुकम्मल की जिसने मगरबी क्लासिकी मौसी में नए इमकान की राह हमवार की 1825 में साइमन बॉलीवर ने स्पेन के खिलाफ बगावत की क्यादत करके एक आजाद मुल्क क़ायम किया और वहाँ की आवाम ने उसका नाम अपने क़ायद की अकीदत में बोलीविया रखा 1826 में एक फ्रांसीसी फोटोग्राफर ने पहली बार धात की बनी केमिकल लगी प्लेट पर तारीख का पहला फोटो खींचकर दुनिया को हैरान कर दिया कुक और चार्ल्स ने अठारह में बर्फी तार की मदद से दुनिया का पहला टेलीग्राम भेजने का एजाज हासिल किया 1840 वो साल है कि जिसमें लंदन में रहने वालों ने तबाहकुन आग से मुतासर पार्लियामेंट हाउस की इमारत की मरम्मत और दोबारा तामीर का काम शुरू किया जारी है वैल्यूवर्सिटी